ஸ்ரீ பத்மாவதியை நமக. சரசிஜ நயனே சரோஜஹஸ்தே தவளதராம் சுககந்த மால்ய சோபே பகவதீ ஹரிவல்லபே மனோக்யே திரிபுவன பூதிகரி பிரசீத மஹ்யம். ஸ்ரீ மகாலட்சுமியை துதிக்கும் ஸ்லோகம். செல்வத் திருமகளாம் அந்த ஸ்ரீ மகாலட்சுமியின் அம்சமே திருச்சுகனூர் என வழங்கப்படும் இந்த திருச்சானூரில் தனியாட்சி செய்யும் ஸ்ரீ பத்மாவதி தாயார் அலர்மேல் மங்கை. அந்த தாயாருக்கு அவளது மணாளரோடு நடைபெறும் திருக்கல்யாண வைபவம் இது. ஸ்ரீ பாஞ்சராத்திர ஆகமப்படி நடைபெறும் திருக்கல்யாணத்தில் முதலில் கலச பூஜை, அதைத் தொடர்ந்து சுத்தி புண்ணியாக வாசன கைங்கரியம், இவை அனைத்தும் ஒன்றன் பின் ஒன்றாக நடைபெற உள்ளன. பக்தர்களே, அந்த தாயாரை தரிசித்து ஆதி தம்பதிகளின் திருவருளை பெறுவதற்கு பக்தர்கள் அனைவரையும் வரவேற்பது திருமதி டி கே லக்ஷ்மி கிருஷ்ணசுவாமி. அகலகில்லேன் என்றுரையும் அலர்மேல் மங்கை உரை மார்பா என நம்மாழ்வாரும் தத்வக்ஷத்தல நித்யவாச ரசிகா என்று சுவாமி தேசிகனும் தாயாரை முன்னிட்டு தியானம் செய்துக்கொண்டு கோவிந்தா கோ அஸ்மத் குருப்யோ நம அஸ்மத் பரம குருப்யோ நம அஸ்மத் சர்வ குருப்யோ நம வந்தே லக்ஷ்மீபதிம் தேவம் சங்கச்சக்கரகதாதரம் வித்யாமூர்த்திம் ஹயக்ரீவம் சப்தார்த்த ஜானலப்தகே அமிர்தாத்மாதமேகாவம் அமிர்தாஹரணம் விபும் பாஞ்சராத்ராகமாச்சாரியம் வந்தே வைகுண்டபூபரிம் விஸ்வக்சேனம் ததாதார்க்ஷம் பரத்வாஜகபிஞ்சலம் வசிஷ்டாதிமுனீன் வந்தே பாஞ்சர ஆத்திர பிரவர்த்தகான் கோவிந்தா கோவிந்த. அந்தரு சங்கல்ப விதானம் தெளிசின வாழ் சங்கல்பமு பிராணாயாமாது சேஸ்கொண்டி தெளியின வாழ் பகவநாம ஸ்மரண சேஸ்து குடி தொடப்பைன எடம செய்யி தானிப்பைன குடி செய்யின் இலா பெட்டுக்கொண்டி ஆடவாழ் மொகவாழன் தகலண்டி. சுக்லாம்பரதரம் விஷ்ணும் சசிவர்ணம் சதுர்புஜம் பிரசன்னவதனம் தியாஜேத் சர்வ விக்னோபசாந்தயே யஸ்யத்விரத வக்த்ராத்யாஹ பாரிஷத்யா பரஷதம் விக்னம் நிக்னம் திசததம் விஸ்வக்சேனம் தமாஸ்ரயேத். கோவிந்த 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 அஸ்ய ஸ்ரீ பகவதோ மகாபுருஷஸ்ய விஷ்ணோராக்ஞயா பிரவர்த்தமானஸ்ய அத்ய ப்ரஹ்மணஃ த்விதீய பரார்த்தே ஸ்ரீஸ்வேதவராஹகல்பே வைவஸ்வதமன்வந்தரே அஷ்டாவிம்சதமே கலியுகே பிரதமபாதே ஜம்புஹூத்வீபே பாரதவர்ஷே பரதகண்டே சகாப்தே மேரோர் தக்ஷிணதிக்பாகே கிருஷ்ணா காவேரி ஓர் மத்தியதேசே ஆதிவராஹக்ஷேத்ரே சுபர்ணமுகரி உத்தரதிக்பாகே பத்மசரோவரி தீர்த்தசமீபே சுகபுரி அக்ரஹாரே வர்த்தமானே வியாபாரிக சாந்திரமானேன பிரபவாதி ஷஷ்டி ஸ்ரீ விஜயாபியுதய நாம சம்வத்சராணா மத்யே மங்களகர சோபக்ருத நாம சம்வத்சரே உத்தராயணே வசந்த ரது வைசாக மாசே சுக்லபக்ஷே பஞ்சம்யாம் சுபதிதௌ பௌமவாசரயுக்தாஜ்ஞாம் ஆர்த்ரா நக்ஷத்ரயுக்தாஜ்ஞாம் ஸ்ரீ விஷ்ணுயோக ஸ்ரீ விஷ்ணுகரண சுபயோகசுபகரண ஏவங்குண விசேஷண விசிஷ்டாஜாம் அஸ்யாம் சுபதிதௌ ஸ்ரீ பகவதாக்ஞயா பகவத் பிரீத்யர்த்தம் ஸ்ரீமன்னாராஜன பிரீத்யர்த்தம் அஸ்ய யஜமானஸ்ய கோத்ரோத்பவஸ்யா. மீ கோத்திரமு, மீ பேரு, மீ பிள்ள பாரிய பேரு, பிள்ளல பேர்ல அன்னி கூட ஒக்கசாரி சங்கல்பிச்சுக்கொண்டி உங்கள் பேரு நக்ஷத்திரம் ராசி கோத்திரம் எல்லாமே ஸ்மரண பண்ணிக்கோங்கோ. ஆப்கா கோத்திர நாம ஸ்மரண கீஜே. மம மம ஜப்பண்டி அந்த மம க்ஷேம ஸ்தைரிய தைரிய வீரிய விஜய அபய ஆயுஹு ஆரோக்ய ஐஸ்வர்ய அபிவிருத்தியர்த்தம் தர்ம அர்த்த காம மோக்ஷ சதுர்வித ஃபல புருஷார்த்த சித்தியர்த்தம் மம மனோபீஷ்ட பல சித்தியர்த்தம்
అమ్మవారికి మీరు ఏ సంకల్పంతో ఈ యొక్క కళ్యాణోత్సవాన్ని నిర్వర్తించదలుచుకున్నారో ఆ యొక్క కోరికను విన్నవించుకోండి. ఎదనాల నింగ ఇంద కళ్యాణోత్సవం పన్నెండుకేలో అంద కోరిక ఉంది ఒరువాడి స్మరణ పనికొంగో किस आप किसके कामना के लिए आप ये कल्याणोत्सव कर रही है उस कामना का प्रार्थना कीजिए. एक बार माता जी को विनप कर दीजिए. चपंडी ममो मम मनोवांचाफल सिद्ध्यर्थम सर्व अभीष्ट सिद्ध्यर्थम श्री अलर्मेल मंगा समेत श्रीनिवास नित्य कल्याण महोत्सव आर्य आचार्य సహాయేన కారయిష్యే గోవింద గో భగవతో బలేన భగవతో. இப்போது நாம் சங்கல்பம் நடைபெற்றதை இந்த திரையின் மூலமாக தரிசித்தோம். இன்றைய திருக்கல்யாணத்தை பதிவு செய்த பக்தர்கள் அனைவரும் சுவாமி சொற்படி சங்கல்பம் செய்து கொண்டார்கள். இனி தாயார் விஷயத்துக்கு வருவோம். பார்க்கடலில் ஆவிர்பவித்ததால் ஜலஜா க்ஷீரஜா ஜலத்தி கன்யா என்கிற திருநாமங்களும் தங்கத்தாமரையில் வீற்றிருந்தபடியே அவதாரமானதால் பத்மா கமலா என்கிற திருநாமங்களும் நமது தாயாருக்கு இயற்கையாகவே அமைந்துவிட்டன. அவளது திருமுகமும் திருக்கண்களும் தாமரையைப் போல பொலிவதால் பத்மமுகி பத்மாட்சி என்று போற்றப்படுகிறாள் தாயார். அவளுடைய திருக்கரங்களிலும் திருத்தோள்களிலும் தாமரையே. ஆகவே பத்மஹஸ்தா பத்மமாலாதரா என்பதும் அவளுக்கு பொருத்தமே. அவ்வளவு ஏன், தாயாரின் மணாளனே பத்மநாபன் அல்லவா? அந்த ஸ்ரீதேவி தாயாரின் பார்வை சென்ற இடமெல்லாம் செல்வமும் செழுமையும் வளமையும் கொழிக்கிறதாம். ஆகவே தனதானிய சமிருத்தை என்று பூஜிக்கப்படுகிறாள். யஸ்யாம் யஸ்யாம் திசிவிகரத்தே தேவி திருஷ்டி ஸ்வதீயா தஸ்யாம் தஸ்யாம் அகமகமிகாம் தன்வத்தே சம்பத்தோக்காக என்று சுவாமி தேசிகனும் ஸ்ரீதேவி தாயாரை குறித்து செய்த ஸ்ரீஸ்துதி ஸ்லோகத்தில் குறிப்பிடுகிறாள். அந்த தாயாருக்கு நடைபெறும் திருக்கல்யாண வைபவம் இது. இப்போது பாஞ்சராத்திர ஆகமப்படி முதலில் அதோ நடைபெற்று கொண்டிருப்பது கலச பூஜை. ஸ்ரீரங்கநாச்சியாரை குறித்து சுவாமி பராசரபட்டர் அருளியதே குணரத்ன கோசம். இதை ஸ்ரீ குணரத்ன கோசம் என்று பிரித்து பார்க்கலாம். கோசம் என்றால் பேழை, அதாவது பெட்டி என்று பொருள். இந்த பேழையில் வைக்கப்பட்டுள்ள ரத்தினங்கள் என்ன தெரியுமா? அதுதான் தாயாரின் திருக்கல்யாண குணங்கள். அதாவது ஸ்ரீ என்கிற தாயாருடைய திருகுணங்கள் அர்த்தம். இதில் பேழை என்பது வேதங்கள், அதாவது தாயாரின் உயர்ந்த திருக்கல்யாண குணங்களை வேதங்களே ஒரு பெட்டி போல பத்திரமாக வைத்துள்ளதாம். வேதங்கள் போற்றும் வேதவல்லி அல்லவா நமது தாயார். ஸ்ரீமன் நாராயணனின் படைப்பில் எத்தனையோ ஏற்றத்தாழ்வுகள் இருக்கலாம். இருந்தாலும் இது அத்தனைக்கும் காரணம் தாயாரின் முகக்குறிப்பே. புருவத்தின் அசைவுகள்தானாம். அந்த அசைவு மூலமாகவே யார் யாரை எப்படி உயர்த்த வேண்டும் என்று பெருமாளுக்கு தாயார் காட்டிக் கொடுக்கிறாளாம். வேதாந்தம் முழுமுதற் கடவுளை தேடிக்கொண்டு போகும்போது ஸ்ரீ மகாவிஷ்ணுவின் திருமார்பில் ஸ்ரீ மகாலட்சுமி இருப்பதைக் கண்டு இவரே பரமாத்மா பரபிரம்மம் என்று உறுதியேற்றதாம். பக்தர்களே, அப்படிப்பட்ட தாயார் திருக்கல்யாண குணங்கள் எப்படிப்பட்டது என்றால், எம்பெருமானே விஸ்வரூபம் எடுத்து வந்தாலும் அந்த தாயாரின் திருகுணங்களை முழுமையாக காண முடியாதாம். அவளது கடைக்கண் பார்வையின் கடாட்சம் அமிர்தம் நிறைந்த கடலாம். கடலுக்கு எல்லை காண முடியுமா? அதே போல தாயாரின் அந்த கருணா கடாட்சத்துக்கும் எல்லையே இருக்காது. அதைத்தான் நாம் தினமும் இதோ இந்த நித்திய கல்யாண உற்சவத்தின் மூலமாக பெற்றுக் கொண்டிருக்கிறோம். Ha ha ha!
गामयन्त सुवर्गं लोकमि यामे जते सुवर्गं लोकं न प्राजानन्न सुवर्गं लोकमायन्तकेतकंशत्रात् सतटिकंशत्रात्मपश्यन्तमाहरन्ते नाकजन्तारो वैते सुवर्गं लोकमायजानन् सुवर्गं लोकमायन्तेवं विद्यामन्दक्षत्रिकंशत्रात्मासुते सुवर्गमेव लोकं प्रजानन्ति सुवर्गं लोकयन्ति ज्योतिरतिरात्रो भवति ज्योतिरेव पुरस्तात्मसते सुवर्गस्य लोकस्यानख्याति षडः भवन्ति षड्वारतवरतस्वेव प्रतितिष्ठन्ति चत्वारो भवन्ति ष्वेवादितिष्ठन्ति सत्रं वा एतद्यदछन्दोमं यच्छन्दोमा भवन्ति तेन सत्रं देवता एव पृष्ठैरवरुन्धते छन्दो वीर्यं पृष्ठानि बसवच्छन्दोमा वोजस्येवा ये पशुप्रतिष्ठन्ति क्षत्रिकं सत्रात्र भवति क्षत्रिकं कृतक्षरा बृहदे बारहदा बसव बृहत्यैव पशो न वरुन्धते बृहदे सन्दधा स्वाराश्नुतास्नुवते स्वाराज्यमेवं मित्रागं षट्क्षत्रियं सद्रात्रमासते सुवर्गमेव लोकयन्ति भवतः सुवर्गस्य लोकस्य परिगृहीते वसिष्ठो हतमुद्रोगामयतमिन्देय प्रजामभिजौ दासान् भवेयमिति तमेकस्वान्न पञ्चाशमवश्यत्तमाहरत्तेनाकचतुर्थो वै सोऽविन्दत प्रजामभिजौ दासानवपद्येवं विद्वागं स एकस्वान्न पञ्चाशमासदेविन्दन्ते प्रजामभिभ्रातृयान् भवन्ति त्रयस्य मृतो इष्टो मा भवन्ति वज्रस्यैव मुखकौशग्रस्यन्दिरस पञ्चदशा भवन्ति वज्रमेव भ्रातृयेभ्य प्रहरन्ति षोडशमर्दसमाहद्भवति वज्र एव वीर्यन्दधति द्वादश सप्तदशा भवन्त्यन्न यस्यावरुध्याथो प्रैव तैर्जायन्ते पृष्ठशरो भवति षट्पृष्ठानि पृष्ठैरेवर्तो नन्वारोहन्तु सुभिः संवत्सरं ते संवत्सर एव प्रतिष्ठन्ति द्वादशैकविगुंसा भवन्ति प्रतिष्ठित्याथोरुचमेवात्मन्दधते बहवः षोडशिना भवन्ति विचित्तेषराणि भवन्ति षड्वादशवर्षेव प्रतिष्ठन् जूनातिरिक्ता वा ैनमञ्चाशदतिरिक्तास्तद्यद्भूयसेरक्ता चत्वारिकं सदभूनाच्च खलु वातिरिक्ताच्च प्रजापतिप्राजायते प्रजागामाः सुकामास्वस्येतासीरन् वैव जायन्ते प्रजयापतिभिर्वैराजो वा एष गज्यो एकदेकस्मान्न पञ्चाशो एवं विद्वागं स एकस्मान्न पञ्चाशमासते राजमेव गच्छन् अन्नादा भवन्ति रात्रावभिदा भवतोऽन्नाद्यस्य परिगृहीत्यै संवत्सराय दीक्षिष्यमाणा एकाष्टकायान् दीक्षेरन्नेषा वै संवत्सरस्वपत्नीकदेकाष्टकैतस्यां वा एष एताकं रात्रिं वसति साक्षादेव संवत्सरमारभ्य दीक्षन्तार्तं वा एते संवत्सरस्याभिदीक्षन्ते एकाष्टकायां दीक्षन्तेन्दरामाणा गुरो भवतो यस्तं वा एते संवत्सरस्याभि
दीक्षन्ते दीक्षन्ते इन्द्रामाणामृदुभवतः फल्गुणी वो नमासे दीक्षेरन्मुखं वा एतत्संवत्सरस्य फल्गुणी वो नमासो मुखत एव संवत्सरमारभ्य दीक्षन्ते तस्यैकैव निर्यायसाम्ये घे शुभान् सम्पद्यते चित्रावोर्णमासे दीक्षेरन्मुखं वा एतत्संवत्सरस्य चित्रावोर्णमासो मुखत एव संवत्सरमारभ्य दीक्षन्ते तस्य नगाचन निर्या भवति चतुर्हे पुरस्तात्कोर्णमासे दीक्षेरन्ते रामेकाष्टकाया ष्टकान्नसम्बद्यते पूर्वपक्ष उत्तिष्ठन्ति यानुत्तिष्ठतकोषधयो वनस्पतयो नोत्तिष्ठन्ति तान् कल्याणि कीर्तिरणोत्तिष्ठत्तिराचुरिमे यजमानानि तदनु सर्वे राघवन्ति वर्षं वा एतेन दीक्षाभिरात्मानग्रवयन्तौ भवद्भ्यान्द्वाभ्यामसृत्वाभ्यामस्थित्वाभ्यामात्मदक्षिणं वै सत्रमात्मानमेव दक्षिणान् नीत्वा सुवर्गं लोकयन्ति शिखामन प्रभवन्तिरध्यासोदभियागं सत्सुवर्गं लोकमयामे ्योतिष्ठोमृथमुपयन्ति ज्योतिष्ठोमुखामुखत एव स्तोमान् प्रयुञ्जते ते सङ्गस्तुता विराजमपि सम्पद्यन्ते द्वे चक्षाभिरिच्यते एकया ैरोणस्वर्गो वै लोकोज्योतिरोर्विराट्स्वर्गमेव तेन लोकयन्ति रथन्तरन्ति वा भवति रथन्तरन्नग्रमित्याहोब्रह्मवादिन केन तद जानीति भरन्तु चैकसमने ब्रह्मतामं बृहत्तन्मध्यतो दधतिनाजामि ज्योतिष्ठामं प्रथमोपयन्तस्मिन्नेव तेन लोके प्रतिष्ठन्ति गोष्ठामन्तरिक्ष एव तेन प्रतिष्ठन्त्यायुष्ठामन्तस्मिन्नेव तेन लोके प्रतिष्ठन्ति यं वावज्योतिरन्तरिक्षं गौरसा वा युर्यदेतान् सोमान् वयन्ते स्वेव तल्लोके सत्रिण प्रतिष्ठन्तायन्ति ते सुतामिराजं विसम्पच्यन्ते त्वे तत्सादरिच्यते एकया गौरतिरिक्तेकयायुरोणस्वर्गो वै लोको ज्योतिरोर्विराडोर्जमेव वरुन्धते तेन क्षुधार्तिमार्जन्ति क्षोधका भवन्ति शत्रिणाग्निष्टोमामभिधप्रधीता उच्चामध्येनाभ्यन्तत्परिगद्देव चक्रयते तेन षडहे नयन्ति देवचक्रमेव समारोहञ्चरिते स्वस्ति समस्मते षडहे नयन्ति षड्वारतवत् ऋतुष्वेव प्रतिष्ठन्तु भयद ज्योतिषायन्तु भयद एव स्वर्गे लोके प्रतिष्ठन्तायन्ति कौषणो भवतः द्वादशाः सम्पद्यन्ते द्वादशो वै पुरुषो द्वे सख्यौ द्वौ बाहो आत्मा चतुरस्तार्यङ्गानि स्तनौ द्वादशो तत्पुरुषगणपर्यावर्तन्ते त्रयश्चडः भवन्ति तान्यष्टादशाः सम्पद्यन्ते अन्यानि नव अन्यानि नव वै पुरुषे प्राणास्तत्राणानु पर्यावर्तन्ते चत्वारश्चडः भवन्ति चतुर्विंशतिरहानि सम्पद्यन्ते चतुर्विंशतिरर्धमासा संवत्सरस्तत्संवत्सरमनुपर्यावर्तन्ते प्रतिष्ठितः संवत्सर इति खलु आहुर्वर्षीयान् प्रतिष्ठायावत्त्वे संवत्सरस्य ब्राह्मणं यावन्मास आसिमा सेव प्रतिष्ठन्तो यन्ति
सन्मनिर्वृद्ध्या वन्ना ब्रह्मणा प्लक्षोमेधेनोभिस्तमैरवन्ते सावन्ति स्वावन्तो प्रियन्द्वा प्रियाणां वर्षे क्षमाप्यानान्निधिपदिकं हवामहे वसो मम कोप्याभ्यस्वाहा कोल्याभ्यस्वाहा विचर्याभ्यस्वाहा वट्याभ्यस्वाहा खन्याभ्यस्वाहा क्रज्याभ्यस्वाहा शोद्याभ्यस्वाहा सरस्याभ्यस्वाहा वैषन्तेभ्यस्वाहा वल्वल्याभ्यस्वाहा वर्ष्याभ्यस्वाहा वर्ष्याभ्यस्वाहा अग्रणेभ्यस्वाहा भस्वाहा वरुणः ्रिवाणनौरमगंसते भद्रा इन्द्रस्य रातयः अभिक्रतेन्द्रभूरधद्वन्द्वे विव्यङ्महिमानगौरजागंसे नमो राज्ञे नमो वरुणाय नमो अश्वाय नमः प्रजापतये नमोऽधिपतये धिपतिरास्यधिपतिं मा गर्वधिपतिरहं प्रजानां भूया सम्मान्धे महिधे कृपाकृताय स्वाहा लब्धाय स्वाहा हुताय स्वाहा अयो भोर्वातो अभिवातो स्रा ऊर्जस्वधीरोषधीरारिषन्ता धन्यावसाय भद्रतेरब्रह्मणा विरूपायेकरूपायामग्निरिष्ट्या नामानि वेदा याङ्गिरधस्तवसेहचक्रस्ताभ्यपर्जन्यमहि शर्म यच्छा या देवेषु तनुवमैरयन्त या स्वाकं सोमो विश्वारूपाणि वेदा अस्मभ्यं वयसा विन्दमाना प्रजापतिरिन्द्रगोष्ठैरेः प्रजापतिर्मह्यमेतारणो विश्वैर्देवैः पितृभिः संविधानः शिवासुतिरुपनोगोष्ठभागस्तासां वयं प्रजया सकं सदेम एह धृते स्वाहेह विधृते स्वाहे हरन्ति स्वाहे हरमति स्वाहा महे मोषु सुत्रमाणम् एकेस्विदासेत् पूर्वजित्यैकेस्विदासेत् गृहद्वयः एकेस्विदासेत् पिसङ्गिराङ्गेस्विदासेत् पिलिप्पिला यौरासेत् पूर्वजित्यरस्वासेत् बृहद्वयः रात्रिरासेत् पिसङ्गिराविरासेत् पिलिप्पिला अस्विदेकाकेचरधिकवस्विज्जायते पुनः केकेस्विद्धिमस्य भेषजं केकेस्विदावपनं महत् सूर्य एकाकेचरते वाजागते पुनः अग्निर्हिमस्य भेषजं भूमिरावपनं महत् पृच्छामित्वापरमन्तं पृथिव्या पृच्छामि त्वा भुवनस्य नाभेम पृच्छामि त्वा वृष्णास्य शरेर पृच्छामि वाजः परमं व्योम वेदिमाहुपरमन्तं पृथिव्या यज्ञमाहुर्भुवनस्य नाभिं सोमाहुर्वृष्णास्वचरेतो ब्रह्मैव वाच परमं व्योम अम्बे अम्बाल्यम्बिके नमा नयति कश्चन तस्य स्वगः सुभगैकाम्बेलवासिनि सुवर्गे लोके सम्भ्रोन्वाता आहमजानि गर्भधमा त्वमजासि गर्भधम् तौ सह चतुरपदसम्प्रसारयामहै शावागमनेतो धारयतो धातोच्छो कदन्धे क्यञ्जिमुदञ्जिमन्वज यस्त्रीणाञ्जिमभोजनो यासां विरधावनः प्रियस्त्रीणामपीच्यः यासां कृष्णे लक्ष्मणि सद्यगतिं परावधीत्
अम्बे अम्बाल्यम्बिके नमाय भद्रकशला सदस्य स्वगः ओर्ध्वामे नामुच्छ्रयदात् वेणुभारङ्गिरा विवा तथास्या मध्यमे तदागं सीते वाते पुनन्निवा अम्बे अम्बाल्यम्बिके नमाय भद्रकशला सदस्य स्वगः यद्धरणीयवमस्तिन पुष्टा பக்தர்களே, தாயாரின் திருக்கல்யாணத்தில் இப்போது கன்னியாதான நிகழ்வு நடைபெற உள்ளது. ஸ்ரீ மகாலட்சுமி தாயார் உலகம் முழுமைக்கும் தாயார். ஆகவேதான் தாயாரை த்ரைலோக்கிய குடும்பினியும் என்று போற்றுகிறோம். இதை பகு குடும்பி என்று கூட சொல்வதுண்டு. அதாவது நிறைய பிள்ளைகள், பெண்கள், பேரக்குழந்தைகள் என்று எத்தனையோ பேர் இருப்பார்கள். வீட்டில் ஒரு விசேஷம் என்றால் அவர்களுக்கு வெளியாட்களை கூப்பிட வேண்டிய அவசியம் கூட இருக்காதாம். இதில் ஒன்றுவிட்ட சகோதர சகோதரிகள், அவர்கள் குழந்தைகள் கூட அடங்கும். அதே போல பிராட்டியார் உலகம் முழுமைக்கும் தாயார். உலகம் முழுவதும் அவருக்கு குழந்தைகள். அந்த ஸ்ரீ மகாலட்சுமியை எத்தனையோ திருநாமங்கள் இருந்தாலும் தன்னை தாயார் என்று அழைப்பதில்தான் அவளுக்கு பெருமையாம். அவளுடைய அந்த வாத்சல்யம், அவளது அந்த கருணை அந்த விழிகளில் பொங்கி ததுமுகிறது அல்லவா? ஒரு தாயார் தன் குழந்தைகளிடம் காட்டும் பரிவு எப்படி தெரியுமா? ஒரு தாய்ப்பசு தன் கன்றிடம் காட்டும் பரிவு போன்றதாம். கோபம் என்பதையே அவளது கண்களில் பார்க்க முடியாதாம். அப்படிப்பட்ட கருணாமயி நமது தாயார். தனம் தேவி தேகி பரஜானம், தேவி தேகி பரம் சுகம், தனம் தேகி யச்சோ தேகி பிரசீத ஹரிவல்லபே என்று அந்த தாயாரை நாமும் போற்றி மகிழ்வோம். ஜனக மகாராஜனுக்கு மகளானதால் ஜானகி, பூமியிலிருந்து கலப்பையின் நுனியிலிருந்து வெளிப்பட்டதால் சீதை, மாதுளம் கனியிலிருந்து உதித்ததால் மாதுளங்கி, பத்மாசனத்தில் அமர்ந்ததால் பத்மா, அக்னி குண்டத்தில் வாசம் செய்வதால் அக்னி கர்ப்பை, ரத்தின வடிவம் எடுத்ததால் ரத்னாவதி, இப்படி எத்தனையோ காரணப் பெயர்கள். ஆனால் நமது தாயார் பத்ம சரோவரில் பத்மமான தாமரையின் மீது அவதரித்ததால் பத்மாவதி என்று போற்றப்படுகிறாள். இதே மகாலட்சுமி தேவியை வைகுண்டத்தில் ரமாதேவி என்றும், சொர்க்கத்தில் சொர்க்கலக்ஷ்மி என்றும், பாதாள லோகத்தில் நாகலக்ஷ்மி என்றும், ராஜாக்களிடத்தில் ராஜலக்ஷ்மி என்றும் போற்றப்படுகிறாளாம். பக்தர்களே, அப்படிப்பட்ட அந்த தாயாருக்கு திருக்கல்யாணம் இது. அந்த திருக்கல்யாண வைபவத்தில் இப்போது நாம் தரிசித்து கொண்டிருப்பது அதோ கன்னியாதான விசேஷம். தாயாரை எம்பெருமானுக்கு கன்னியாதானம் செய்து கொடுக்கும் நிகழ்வு இப்போது மங்களகரமாக நிறைவேறியது. தேவேந்திரன் மகாலட்சுமியை பணிந்து அஷ்ட ஐஸ்வர்யங்களையும் ஐராவதத்தையும் அமராவதி பட்டணத்தையும் பெற்றதாக தேவி பாகவதத்தில் கூறப்பட்டுள்ளது. நமஸ்தேத்து மகாமாயே ஸ்ரீபீட்டே சுரபூஜித்தே சங்க சக்கர கதாகஸ்தே மகாலட்சுமி நமோஸ்துதே என்று நாமும் அந்த தாயாரை இந்திரனைப் போல வழிபடுவோம். அந்த ஸ்ரீ மகாலட்சுமியின் அம்சமே இதோ இந்த திருச்சானூரில் கொலுவிருக்கும் அலர்மேல் மங்கை என்னும் ஸ்ரீ பத்மாவதி தாயார். லக்ஷ்மி என்கிற திருநாமம் தேனினும் இனியதாம். அஷ்ட ஐஸ்வர்யங்களையும் கொடுக்க வல்லதாம். சகல சௌபாக்கியங்களையும் தரவல்லதாம். மோட்சத்தை அனுகரிக்கக்கூடியதாம். யகாசகுந்திகாஹலமிதி சர்பதி ஆஹதங்க ஃபேமசோ நிஜல் குலீதி தானிகா அம்பே அம்பாள்யம்பிகே நமாய பதிகஷ்டரா சதஸ்ய ஸ்வகஹ மாதா சதே பிதா சதே க்ரம் ரிக்ஷஸ்ய ரோஹதஹ ரசுராமீதி தே பிதா கபே முஷ்டிமத கோசயத் ரிக்ராவண்ணா அகார்ஷன் ஜிஷ்டோ ரஸ்வஸ்ய வாஜினஹ சுரபினோ முகாகர பிரண ஆயோகம் சுஜாதிஷது ஆபோஹிஷ்டாமயோ புவஸ்தான பூர்ஜே துதாதனா மஹேரணாக யக்ஷசே யோவ சிவத மோரசஸ்தஸ்ய பாஜயதே ஹனஹ சதீரிவ மாதரஹ தஸ்மா அரங்கமாமவோ யஸ்யக்ஷயாய ஜின்வத
आपो जनकसाधन भूभुवस्वर्वसवस्वाञ्जन्दुकागत्येन छन्दसास्वाञ्जन्दुत्वेष्टभेन छन्दसा नित्यास्वाञ्जन्दुजागतेन छन्दसा यद्वातो अपो अगमदिन्द्रस्य तनुवं प्रजाम् यदग्रस्तोदरेतेन पथा पुनरस्वमावर्तयासिनः प्लाजीञ्छाचीन् यशा मव्यायी गव्यायाय एतद्देवा अन्नमत्यैतदन्नमद्धि प्रजापते युञ्जन्ति प्रध्नमरुषञ्चरन्तं परितस्थुषः रोचन्ते रोचनादिवि युञ्जन्त्यस्य काम्याहरिविपक्षसारथे शोणाधृष्णो नृवाहसा केतुं कृण्वन्न केतवेपेशो मर्या अपेशसे समुषद्भिरजायथाः प्राणाय स्वाहा ध्यानाय स्वाहा बाणाय स्वाहा स्नावभ्य स्वाहा सन्तानेभ्य स्वाहा परिसन्तानेभ्य स्वाहा पर्वभ्य स्वाहा सन्धानेभ्य स्वाहा शरीरेभ्य स्वाहा यज्ञाय स्वाहा दक्षिणाभ्य स्वाहा सुवर्गाय स्वाहा लोकाय स्वाहा सर्वस्मै स्वाहा सिदाय स्वाहा सिदाय स्वाहा भीताय स्वाहा न भीताय स्वाहा युक्ताय स्वाहा युक्ताय स्वाहा सुयुक्ताय स्वाहोर्युक्ताय स्वाहा विमुक्ताय स्वाहा प्रमुक्ताय स्वाहा वञ्चते स्वाहा वञ्चते स्वाहा संवञ्चते स्वाहा न वञ्चते स्वाहोद्वञ्चते स्वाहायते स्वाहा धावते स्वाहा तिष्ठते स्वाहा सर्वस्मै स्वाहा गववा एतच्छत्रवा सदा सङ्गास्ते शृङ्गानि नो जायन्त इति कामेन दासान्दसमासा निषण्णा आसन्नधशृङ्गान्यजागन्ति तावदतिष्ठन्नरा स्मेत्यथया सान्ना जायन्त दा संवत्सरमाप्तो ततिष्ठन्नरा स्मेति या साञ्चा जायन्तासाञ्छनता उभयेरुदतिष्ठन्नरा स्मेति गो सूत्रं वै संवत्सरो एवं विद्वागं सत्संवत्सरमु वार्षिको मासो मत्वा चरति संवत्सरसधो यत्किञ्च गृहे क्रियते तदाप्तमवरुद्धमभिजितं क्रियते पुत्रं वा ये प्रप्लवन्ते ये संवत्सरमुपयन्ति यो वै समुद्रस्य न वै सतत उदेति संवत्सरो वै समुद्रस्तस्यै तत्त्वारं यदति रात्रौ सरमुपयञ्चनार्ता एवोदृशं गच्छन्ति यं वै पूर्वोदिरात्रौ सावित्तरो मनः पूर्वो वागुत्तरः प्राणः पूर्वो पान उत्तरः प्ररोधनपूर्व उदयनमुत्तरो ज्योतिष्टोमो वैश्वानरोदिरात्रो भवति ज्योतिरेव पुरस्तादेषु वर्गस्य लोकस्यानुख्याति चतुर्विंशप्रायणीयो भवति चतुर्विंशतिरर्धमासा संवत्सर पर्यन्त एव संवत्सरे प्रतिष्ठन्ति तस्य त्रीणि दशदानि सप्तश्चस्तावति संवत्सरस्य रात्रयोभे एव संवत्सरस्य रूपे आप्नुवन्ति ते सङ्गश्चित्यारिश्चोत्तरैरहोभिश्चरन्ति सहा भवन्ति षड्वारतमः संवत्सर ऋतुष्वेव संवत्सरे प्रतिष्ठन्ति गौश्चायुश्च मध्यतस्तोमो भवतः संवत्सरस्यैव तन्मिथुनं मध्यतो दधति प्रजननाय ज्योतिरभितो भवति विमोचनमेव छन्दागस्यैव तद्विमोकं यन्त्यथो भयतो ज्योतिषैव षडहेण सुवर्गं लोकं यन्ति ब्रह्मवादिनो वदन्त्यासदेकेन यन्तीति प्रजानेन पथेति ब्रूजा छन्दागं शिवैरेवया नः पन्था गायत्री त्रष्टुं जगति ज्योतिर्वै गायत्री गौ सृष्टुगायं जगति यदे ते स्तोमा भवन्ति
देवयानेनैव तत्पथायन्ति समानगौ साम भवति देवलोको वै नाम देवलोका देवनयञ्चन्यान्यार्जो भवन्ति मनुष्यलोको वार्जो मनुष्यलोका देवान्यमन्यन् देवलोकमभ्यारोहन्तो यन्त्यभिवर्तो ब्रह्म सामं भवति सुवर्गश्च लोकस्याभिवृत्या अभिजिद्भवति सुवर्गश्च लोकस्याभिजित्ते विश्वजिद्भवति विश्वस्य जित्ते मासि मासि वृक्षान्यपयन्ति मासि ख्याते मासीमाेद्यन्दति मासां प्रतिष्ठित्या वरिष्ठान् मासां वृष्टान्यपयन्ति तस्मात् वरिष्ठा दोषधय फलं गृह्णन्ति एतच्छत्रमासता शृङ्गास्तुति शृङ्गानि सुजासन्ति स्तासान्न समासानि षण्णा आसन्नथ शृङ्गान्यजायन्तदा ब्रवन्नरा स्वातिष्ठामावतं काममरुत्स्महे येन कामेनन्यसदामे दासामुत्वा ब्रवन्नर्धावा यावतेर्वासामः एवेमोद्वादशो वासोदंवत्सरको सम्पाद्योत्तिष्ठामे दासान्वारसेमे शृङ्गाणि प्रावर्तुं श्रद्धया वा श्रद्धया वाय मायास्तु परा उभयो वावता ध्रुवनया च शृङ्गाण्यसन्वनयाश्चमवारुन्धदर्थोऽपि तिष्ठन्नर्धादिवादशेवं वेद पदेन खल्वा एते यन्ति विन्दति खलु वै पदेन यन्तद्वा एतदृद्धमयनन्तस्मादेतद्वशने प्रथमे मासि पृष्ठान्युपयन्ति मध्यममुपयन्त्युत्तममुपयन्त्यां वै त्रिरेकस्यान्नमुपसीदन्ति दक्रं वै अपराभ्यां दुहाभ्यां दुहेधकुतः साधोक्षते यान् द्वादश कृत्वा उपसीदन्ति संवत्सरकं सम्पाच्योत्तमे मासि सकत्पृष्ठान्युपेयुः यज्ञं वसो न वर्धते समुद्रं वा एतेन वारमपारप्लवन्ते ये संवत्सर मध्ये समुद्रस्य प्लवमन्वर्जेयुस्तादृक्सर्गं बृहद्रसन्तराभ्यामित्रा प्रतिष्ठां गच्छन्ति सर्वेभ्यो वै कामेभ्यः सन्धितो हेतद्विजमानाः सर्वान् कामानवरुन्धते समाज्ञर्जो भवन्ति मनुष्यलोको वार्जो मनुष्यलोका देवनयञ्जन्यदन्यत्साम भवति देवलोकोऽपि साम देवलोका देवान्यमन्यं मनुष्यलोकं प्रत्यवरोहन्तो यन्ति जगतीमग्रहुपयन्ति जगतीं वै सन्दागुंसे प्रत्यवरोहन्ताग्रहेण नरः बृहत्पृष्ठाणि त्रयस्त्रिकं सर्गस्तो मास्तस्माज्जायागुं सङ्गणीयान् प्रत्यवरोहति कर्मणो गृह्यते विश्वान्येव तेन कर्माणि यजमाना अन्योन्योगृह्येते मिथुनत्वाय प्रजात्यावान्तरं वैदसरात्रेण प्रजापते प्रजा असृजत यत्तस रात्रो भवति प्रजा एव तद्यजमाना सृजन्त एतागुं हवा उदङ्गसौर्बायनः यत्तस रात्रो यत्तस रात्रो भवति सत्रस्याध्यासो यदेव पूर्वेष्वः सुविलोम क्रियते तस्यैवैषा शान्तिः यदि स मौसकं श्रुतौ स्यादा महतिरात्रियै प्रातरणवाकामाकुर्यात् पूर्ववाचं पूर्व देवता पूर्वच्छन्दागं शिवृङ्क्ते षण्मदीं कुर्यात् राजस्वना देवैषामिन्द्रं खल्वाहुः सवनमुखे सवनमुखे कार्ये सवनमुखात् सवनमुखा देवैषामिन्द्रं वृङ्क्ते संवेशायोपवेशाय गत्रिया जगत्या नष्टुभ प्रज्ञाभिभोच्यै स्वाहा छन्दागं शिवै संवेश उपवेशच्छन्दाभिरेवैषा छन्दागं शिवृङ्क्ते स जनीयकं सस्यं विहव्यगं स्यमगस्त्यस्य गया सुभीयगोसस्य मेधा भद्रास्ति यावदेतद्यावदेवाट्टदेशां वृङ्गेदि प्रादस्वने कलशोदीर्येत वैष्णवेषु सुविष्टवतेषुष्टु वीरणयद्वैश्चातिरिच्यते विष्णन्तच्छेपे विष्टमाभ्यतिरिच्यते तद्विष्णस्विष्टातिरिक्त एवातिरिक्तं दधा अधोऽतिरिक्ते नैवातिरिक्तमाप्त्वा वरुन्धते यदि मध्यं दिने दे
सामगुर्यर्वषकारो वै यज्ञस्य प्रतिष्ठा प्रतिष्ठामेवेणत्यमयन्ति तृतीयसभन एतदेव गणहैर्मासान् सम्पाद्याहरुत्सुजन्द्रणहैर्हिमासान् सम्पश्यन्द्यर्थमासैर्मासान् सम्पाद्याहरुत्सुजन्द्यर्थमासैर्हिमासान् सम्पश्यन्द्यमाभास्ययामासान् सम्पाद्याहरुत्सुजन्द्यमाभास्यया हि मासान् सम्पश्यन्दिवोर्णमास्यामासान् सम्पाद्याहरुत्सुजन्दिवोर्णमास्याहिमासान् सम्पश्यन्ति यो वै पूर्णा सिञ्चति परास सिञ्चति य पूर्णा दुदति प्राणमस्मिन् सतधारयत्पौर्णमास्यामासान् सम्पाद्याहरुत्सृजन्ति संवत्सरा एव तत्प्राणं दधति चतुर्सत्त्वेन उदाहरन्ति यदहन्नोत्सृजयधातुरुपनद्धो विपदत्येवकं संवत्सरो विपदेदात्मार्थयत्पौर्णमास्यामासान् सम्पाद्याहरुत्सृजन्ति संवत्सरा एव तदुदानं दधति तदनुसत्त्वेन उदहरन्ति पूर्णमासे वै देवानागोर्णमास्यामासान् सम्पाद्याहरुत्सृजन्ति देवानामेवाद्यज्ञेन यज्ञं प्रत्यवरोहन्ति विवाहेतद्यज्ञं छिन्दन्ति अक्षराः सन्ततकं सन्तमसाहरुत्सृजन्ति प्रजापत्यं पशुमालभन्ते प्रजापतिः सर्वा देवता देवताभिरेव यज्ञकं सन्तन्वन्ति यन्ति वाहेते सवनाद्येहरुत्सृजन्ति यत्सवनयत्सान्नायत्सान्नायम्भवनयन्ति समबहूय भक्षयन्ते धनं वा एतेषागं सवनभाजो देवता गच्छन्ति निर्वबन्धि यथाय धना देवसवनभाजो देवता अवरुन्धते तागबालान् ताडस्सवनेकान्धकबाला आध्यन्दिने सवने द्वादशकपालागच्छति सवने छन्दागस्येवाप्त्वावरुन्धते वैश्वदेवं शरं तृतीयसवने सर्वपन्ति वैश्वदेवं वैरदेयसवनन्दनैव तृतीयसवनान्नयन्ति रोचनो रोचमानशोभनशोभमानकल्याणाः Ben
गच्छदाम कैलस्य अग्निष्ट्वा आश्रयणात्वा वस्त्वा समारिणन् वादस्य त्वाद्राज्ये उष्णो रक्षिष्याः उष्मनो वेधिषतो प्रयोधन् द्वेषाः कृतङ्ग्रोधपावानप्रपदवशां वशापावानप्रपद अन्तरिक्षस्य हविराशि स्वाहा दिश प्रदिशा आदिशो विदिशा उद्दिशो दिग्भिः स्वाहा महेन्द्र प्राणो अंगे अंगे नधेतेन्द्रवो दानो अंगे अंगे नधेते देवत्वष्टर्भोरे देशक्तंसामयितुसलक्ष्मा हेत्विशोरूपं भवादि देवत्रायन्दमवासे सखायो नुत्वा माता पितरो मदन्तो समुद्रं गच्छस्वाहा देवक्तंसापितारं गच्छस्वाहा अन्तरिक्षं गच्छस्वाहा मित्रावरोणौ गच्छस्वाहा अहोरात्रे गच्छस्वाहा छन्दाग्नि गच्छस्वाहा द्यावा पृथिवी गच्छस्वाहा यज्ञं गच्छस्वाहा नभो दिव्यं गच्छस्वाहा अग्निं वै स्वानरं गच्छस्वाहा मुनो मेहाद्भिश्च द्वन्द्वे धूमो गच्छत्वन्तरिक्षं ज्योतिः पृथिवीं भस्मना प्रोण स्वाहा मा भौमौषादे धाम नो राधगस्तो वर्णनो मुञ्चाहुरग्नया इति वर्णेधि सवामहे तदो वर्णनो मुञ्च सुमित्रिया न भवो राधयच्छन्दो सुमित्रिया तस्मै छन्दो योऽस्मान् वेष्टिन्द्या वयं विष्मः इदमापप्रवाहत इत्यञ्जा विरतं मयि यद्वाहमाभिद्रोहयित्वा से भवदा रोदम अवित्मादे रमापो अवित्मां अविवारदे अवित्मां देवो अध्वरो अवित्मां अस्तसूर्याः नेर्वोपन्नग्रहस्य सदासि साधयामि निराग्न्योर्भागधे स्तमित्रावरोणयोर्भागधे स्तविश्वेषां देवानां भागधे स्थ अमोर्या उपसूर्येयाभिर्वा सूर्यस्तः कानो हिन्वन्त्वध्वरम् वेदयति सप्ताहमुचरति सप्तवैशीर्षण्या प्राणाः प्राणादीक्षा प्राणैरेव प्राणान् दीक्षां वरुन्धे पूर्णाहुतिमुत्तमान् जुहोति सर्वमेवाह्नोति अथो नारायणाय विष्णहे वासुदेवाय धीमहि तन्नः प्रचोदयात् स्वाहा महादेव्ये च विद्महे विष्णुपत्ने च धीमहि तन्नः लक्ष्मी प्रचोदयात्
We'll be right back.
प्रयच्छ प्रयच्छ